क्या सोचा है जब आपको छींक नहीं आ रही होती तब आप सूरज की तरफ देखते हैं और तुरंत छींक आने लग जाती है? वेल, इसे कहते हैं फोटोइक स्नीज रिफ्लेक्स। ये होता है हमारे ब्रेन में कंफ्यूजन की वजह से। मीन्स जब सनलाइट फेस पर पड़ती है तो हमारी आंखों की पुतलियों को छोटा करने के लिए जो ऑप्टिक नर्व है वो एक मैसेज भेजती है, एक सिग्नल भेजती है ब्रेन को। बट वो सिग्नल मिस इंटरप्रेट कर लिया जाता है ब्रेन में। वो सोचता है ये सिग्नल ट्राइजेमिनल नर्व ने सेंड किया है, मीन्स जो फेशियल सेंसेशन को हैंडल करती है, जिसमें नोज भी इंक्लूडेड होती है एक्चुअली। और ये बिल्कुल ऑप्टिक नर्व के पास होती है, जिसकी वजह से ये कन्फ्यूजन क्रिएट होता है। इसमें देखो टेंशन की बात कुछ नहीं होती, ये बिल्कुल हार्मलेस होती है और हर चौथे बंदे में से एक को होती है। तो याद रखना, अगली बार अगर आपको ऐसा कुछ होता है तो थोड़ा ये आपकी नर्व्स का कन्फ्यूजन है। आई होप यू लाइक द वीडियो। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना।